दोस्तों आइए देखते हैं क्या होगा अगर कोई बाइक वाला ट्रक के सामने आ जाए और ट्रक फुल स्पीड में हो तो क्या बाइक और बाइक सवार बच पाएंगे या नहीं। तो दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को किया है हमारे क्रेजी XYZ अमित भाई ने, तो ऑल वीडियो क्रेडिट्स गोज टू देम। तो आइए अब देख लेते हैं क्या होगा बाइक का, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। मांगे मैं पूरी करता हूँ, मेरी एक ही तो मांग रहती है कि सब्सक्राइब कर दो चैनल को। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब किया है उसको जय हिंद, जय भारत और दिल से सैल्यूट। ये इस तरीके का सैल्यूट जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है और जिन्होंने नहीं किया है कर दो यार आज। दोस्तों आप देख सकते हैं क्या हालत हो गई बाइक की।